myself Janvi Ahuja. How are you all kids? Hope you are fit and fine at your home. Today's topic is at home. Home means ghar. Home means ghar. घर को हम house भी बोलते हैं और home भी बोलते हैं. हम सब कहाँ रहते हैं? घर में. हम सब कहाँ रहते हैं? घर में. आज मैं आपको घर में कौन सी चीजें होती हैं और कितने रूम्स होते हैं वो एक्सप्लेन करूंगी. टुडे आई विल एक्सप्लेन यू अबाउट होम. व्हाट काइंड्स ऑफ थिंग्स आर देयर, हाउ मेनी रूम्स आर देयर इन आवर होम. सो लेट्स स्टार्ट. कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज दिस? यस, दिस इज अ होम. दिस इज अ होम. Home is a place where we live with our grandparents, parents, uncle, auntie, sister, brother, cousins. All we live together happily in our home. Home मतलब घर. घर एक ऐसी जगह है जहाँ हम हमारे दादू दादी पापा मम्मी चाचू चाची भाई बहन कजिन्स सब मिलके साथ में रहते हैं खुशी खुशी. होम कीप्स अस सेफ फ्रॉम द हीट द रेन एंड द कोल्ड. घर हमें हमेशा सेफ रखता है धूप से बारिश से और ठंडी से. एज यू कैन सी इन द पिक्चर अपसाइड ऑफ द होम इट हैज रूफ. रूफ मतलब छत. इट हैज विंडोज. विंडोज मतलब खिड़कियाँ. इट हैज डोर. डोर मतलब दरवाजा. नियर बाय होम इट हैज ट्रीज फ्लावर्स गार्डन एक्सेट्रा. इन आवर होम देर आर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ रूम्स एंड इन दैट डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स ऑफ थिंग्स आर अवेलेबल. हमारे घर में बहुत सारे रूम हैं और उन रूमों में बहुत सारी अलग अलग चीज़ें रखी हुई होती हैं. सो टुडे वी विल लर्न अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ रूम इन आवर होम. देर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ रूम इन आवर होम एंड दे आर फर्स्ट इज लिविंग रूम, नेक्स्ट किचन, बाथरूम. बाथरूम इज ऑल्सो कॉल्ड एज वॉशरूम, बेडरूम, डाइनिंग रूम. ऑल दिस रूम्स आर देयर इन आवर होम. ये सारे रूम हमारे घर में होते हैं. नाउ लेट अस सी ईच रूम इन डिटेल. फर्स्ट रूम, लिविंग रूम. यस, दिस इज अ लिविंग रूम. लिविंग रूम इज अ रूम वेयर द चिल्ड्रन प्ले गेम्स, डू स्कूल वर्क. द रूम वेयर द family members sit together and watches television. The room where the conversation with guest takes place. As you can see in the picture, living room contains sofa set, cushion, lamp, wall hangings, windows, curtains, table, armchair, carpet, walls, etc. Next is kitchen. What mama do for us in kitchen? Yes, she prepares food. Mama prepares tasty and delicious food for all family members. Mama kya karti hai kitchen mein? Yes, mama hamare liye khana banati hai. As you can see in the picture, the kitchen contains gas stove, cabinet, refrigerator, oven, microwave, dishwasher, tap, sink, blender, jars, cups, utensils, etc. Next room is bathroom. Bathroom is also called as washroom. For what purpose bathroom is used? Can anyone tell me? कोई मुझे बताएगा हम bathroom क्यों use करते हैं? Yes, नहाने के लिए. Bathroom is used for bathing. As you can see in the picture, bathroom contains shower, cabinet, shampoo, soap, bathtub, bath mat, lights, toothbrush, mirror, shelf, comb,
hairbrush, towel, sink, toothpaste, toilet paper, hair dryer, etc. This all things are included in bathroom. Our next room is bedroom. For what purpose bedroom is used? Yes, for sleeping. Bedroom is used for sleeping. When we get tired, जब हम बहुत थक जाते हैं और हमारा सोने का मन करता है तो हम कहाँ जाते हैं? बेडरूम में. बेडरूम में हम सोने जाते हैं. As you can see in the picture, bedroom contains lamp, poster, alarm clock, bed, pillows, blanket, drawers, dressing table, shelf, cupboards, windows, curtains, etc. All these things are included in bedroom. Our next room is dining room. What we do in dining room? Can anyone tell? कौन मुझे बताएगा हम dining room में क्या करते हैं? Yes, हम वहाँ खाना खाते हैं. We eat our breakfast, lunch, dinner in dining room. We used to sit on chair and eat our breakfast, lunch and dinner. हम चेयर पर बैठते हैं एंड मम्मा टेबल पर खाना सर्व करती है और हम लोग सब साथ में बैठ के खाते हैं. As you can see in the picture, dining room contains table, chair, plates, glasses, curtains, windows, shelf, etc. So kids, now we are going to do activity in GA textbook. Activity book. Open your book. Open page number 14. First of all, we will read the heading. Hum heading read karenge. Paint 5 ice cream sticks. Then paste them to make the house. आपको 5 ice cream sticks लेनी है और उसको paint करना है. कोई भी color आपको करना है और उसको paste करना है. All of you look here. मैंने 5 ice cream sticks ली है और उसको color किया है. Now I will make home. जैसे आपको directions दी है आपको वैसे stick को paste करना. Here I am giving you only the example. मैं आपको सिर्फ दिखा रही हूँ आपको paste करना है. Okay? आप कोई भी color कर सकते हो. This is how our house is prepared. आपको भी ऐसे हाउस बनाना है अपनी टेस्ट बुक में. ओके, आवर नेक्स्ट एक्टिविटी इज पेज नंबर 15. फाइंड दिस थिंग्स इन द रूम, पुट अ टिक ऑन देम. ये सारी थिंग्स हमें दी गई है और ये हमें रूम दिया गया. हमको थिंग्स को ढूंढना है और उस पर टिक करना है. व्हाट इज दिस? दिस इज अ लिविंग रूम. ये क्या है? लिविंग रूम. लिविंग रूम में क्या क्या होता है? सोफा, टेबल, कारपेट, वॉल हैंगिंग, टेलीविजन, कबर्ड, कर्टेन, विंडोज. अब हमें ये सारी चार चीजें दी है, हमें यहाँ फाइंड करनी है और उस पर टिक करना है. फर्स्ट इज सोफा सेट. वेयर इज सोफा सेट? हियर. तो हमको उस पर टिक करना है. नेक्स्ट इज कबर्ड. कबर्ड का है दिस इज, तो वी हैव टू टिक. नेक्स्ट थिंग इज टेलीविजन. वेयर इज टेलीविजन? हियर वी हैव टू टिक ऑन टेलीविजन. लास्ट इज वॉल हैंगिंग. वेयर इज वॉल हैंगिंग? हियर वी हैव टू टिक ऑन वॉल हैंगिंग. वी हैव कम्प्लीटेड बोथ द एक्टिविटीज. आपको भी एक्टिविटी करनी है अपनी जीए की एक्टिविटी बुक में. ओके, वी आर गोइंग टू डू अनदर एक्टिविटी इन जीए टेक्स्ट बुक. ओपन द पेज नंबर 16. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल रीड द हेडिंग कलर द हाउस. यहाँ हाउस ड्रॉ किया हुआ है, आपको उसको कलर करना है. आप अपनी चॉइस के कलर्स कर सकते हो. नेक्स्ट एक्टिविटी इज ऑन पेज नंबर 1717. टेक द थिंग्स दैट यू फाइंड एट होम. मैंने आपको बताया कि हमारे घर में क्या क्या चीजें होती है, तो हमको वो फाइंड करनी है और उस पर टिक करना है. ओके, फर्स्ट इज क्लॉक. हमको एग्जाम्पल दिया गया है क्लॉक. क्लॉक घर में होता है? यस, तो हम लोगों ने उसको टिक किया हुआ है.
नेक्स्ट इज लैम्प. हमारे घर में लैम्प होता है, बेडरूम में भी होता है, लिविंग रूम में भी होता है. यस, तो हम उसको टिक करेंगे. नेक्स्ट पिक्चर इज टॉवल. टॉवल हम कहाँ रखते हैं? बाथरूम में. वेयर इज बाथरूम? इन आवर होम. तो हम लोग यहाँ पर टिक करेंगे. नेक्स्ट इज विंडो. विंडो हमारे हर एक रूम में होती है ना? यस, तो वो कहाँ इंक्लूड हुई? हमारे घर के अंदर. नेक्स्ट, व्हाट इज दिस? मग. मग हम कहाँ रखते हैं? वॉशरूम में, बाथरूम में. कहाँ रखते हैं? बाथरूम में. तो इट इज ऑल्सो इंक्लूडेड इन आवर होम. नेक्स्ट इज शिप. शिप हमारे घर में होती है क्या? नहीं, वो तो कहाँ होती है? रिवर्स में. तो वो हम लोग टिक नहीं करेंगे, वो उसको ऐसे ही ब्लैंक छोड़ेंगे. नेक्स्ट इज सोफा सेट. सोफा सेट कहाँ होता है? हमारे रूम में? नो, लिविंग रूम में. तो हम उस पे टिक करेंगे. एंड द लास्ट पिक्चर इज ट्री. ट्री कहाँ होता है? हमारे घर के बाजू में होता है, वो हमारे घर के अंदर नहीं होता है. तो उससे भी हम लोग कुछ नहीं करेंगे, उस बॉक्स में हम लोग उसको खाली छोड़ेंगे. This is how we have completed all the activities. You have to do all the activities in your textbook. आप सबको ये activity अपनी textbook में करनी है. Okay? Till then, bye. Take care.